जय हिंद बच्चों, आप सभी का स्वागत है डियर मैम में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एसएससी प्रीवियस ईयर का मोस्ट इंपॉर्टेंट जी के क्वेश्चन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो राइट आंसर हो जाएगा सिद्धार्थ। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, नोट कर लीजिएगा। रिपीटेड क्वेश्चन है। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो हमारा राइट आंसर होगा विटामिन ए। पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तमिलनाडु। गिद्धा और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य हैं? तो इसका राइट आंसर पंजाब होगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर जरूर करिएगा बच्चों, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो राइट आंसर होगा जेएल बियर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो राइट आंसर हो जाएगा रजिया सुल्तान। क्वेश्चन नंबर 8, मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, याद रखना, गलफड़ों से सांस लेती है मछली। इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो हमारा राइट आंसर होगा भगत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ, कहाँ हुआ? तो इसका राइट आंसर होगा 1919 ईस्वी में हुआ और अमृतसर में।